बताओ सॉरी। कॉमेडी करते रहो भाई, ठीक है। देख भाई, नाइट में उतरने का कीड़े में। हाँ ये लोग को बुला भाई। लास्ट क्या हुआ है शेर तो रोहित? सेकंड में चलते हैं भाई। ठीक है। हेलो हेलो ऑल हेलो पे, फिर फायदा क्या? ऑल पे, किसका ऑल प्लेन पे। हेलो हाँ हेलो बिहारी बोल। हेलो डैड गोजो। ओ बिहारी बिहारी। हेलो गोजो हेलो सतुलू ऑल पे। बिहारी सतुलू। बिहारी हेलो बिहारी गोजो हाँ वाला। बिहारी। अरे क्या भाई? और अरे क्या चालू क्या हुआ? हेलो अरे हेलो ऑल पे। हेलो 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 बोल कोचिंग किया, भाई बोल उतर हेलो कोचिंग गए। किया, हेलो हेलो भाई। बोल भाई भाई। उतर गए बोल सब। कोचिंग किया, हेलो अगली अगली बोल इसमें कोचिंग चलते किया, ना हम। कोचिंग किया, भाई बोल कोचिंग। पोचिंग किया भाई, अगले पे पोचिंग आ किया। रहे हो बोलना उनको ऑल पे। पोचिंग किया भाई, पोचिंग आ किया। रही हो नहीं यार, बोल क्या बोल एजेंट भवन क्या ही आने आए में। हम। पोचिंग किया हो इसी भाई। की आओ जाओ ये कोचिंग किया। पोचिंग किया हो भाई। एजेंट वही भवन आ आने जाएंगे हमारा। यार I need तुम भी तुम भी एजेंट नहीं भवन आएंगे तुम लोग को तेरे बताते को हैं। नाम ऊपर नहीं पता था। ऊपर ही जा रहे हो तुम क्या चुप भाई? होके उधर जाओगे नीचे भी उतरा आ करोगे ऊपर जाओ ही जा भाई? रहे ऊपर हैं, आ सब लोग जाओ ऊपर जा रहे हैं। ऊपर ही जा रहे हो क्या? नहीं नी- भाई ये देख तेरे अरे तेरे को लिख के तुम्हारे दे नीचे। जैसे रहा हूँ। लोगों को कैसे 35 जन मारेंगे आएंगे 35 जन आएंगे। लिख के दे रहा हूँ। अरे भाई लिख के दे रहा हूँ 35 जन आएंगे क्योंकि भाई प्लेन वो पे जो प्लेन क्या में भी बोलते उतने ही जहाज थे। रहता है ना भाई, क्या बोलते उसको? वहां पे चलो। वो हाँ। हाँ शिप लास्ट में शिप चलो। पे हाँ शिप पे चलो, शिप पे। शिप पे अच्छा कवर भी और मिलता है सब गन। बिल्कुल बिल्कुल भाई, बिल्कुल। गोली भी नहीं लगती। उसका अरे डर है एसएलआर ए भेटली बंदा। रे गनच्या नावाखाली. ये कौन उतरला अरे डीपी भेटली नशीब। 3 नंबर कौन है भाई? इट्स पैन भाई आप हो क्या? मेरे इधर कोई तो उतरा है। बैठ जाएगा। एक नॉक. शाबाश। मारो भाई Watch यार से। out! कर मारते उसका सर है। कर दो खत्म पूरे बंदे। गेम में बंदे दिखने नहीं चाहिए भाई। कुछ नहीं मिला, मारने मिला. रिलोड को भाई. तू मारतो उसका सर है मला जमतच ना हे कडनं मारायला। चल चल चल, रश को चल, नॉक तो है. नहीं भाई वहां पे मत चल। तो knock कर। अरे वहां पे मत जा, मेरे पास ट्रिक है, यहाँ पे आ तू। रुक Watch रुक out! आया. अभी तो अंदर गया मैं गलती से. चलो कोई नहीं, खेल लो। Watch out! आराम से आराम से. अरे भाई मेरी ट्रिक तो देखो कहाँ पे अरे अरे ऋषि भाई। कुठं उतरलो? अरे आराम से। अरे हट। कौन एक किसने नंबर मारा? रिवाइव लाया। किसने अबे मारा फिर भाई? गिर गया ऊपर से। ऊपर कहाँ से पे हो? गिर गया। कहाँ पे हो तुम? भाई नहीं आ गया आप नीचे हो गए। शाबाश रे एक्सपेन, और क्या चाहिए. मैंने एक नॉक किया था, वो तो गायब ही हो गया. ये देख अरे 4 भाई नंबर की. ये बहुत अच्छी ट्रिक है भाई यहाँ पे आने की। भाई टॉपर किल कहाँ पे है? भाई नीचे आ जाओ आप भी। अरे टॉपर किल को रिवाइव दो कोई। नीचे है तो। अरे यार भाई मैंने जिस बंदे को मारा, हिल मत टॉपर किल. जिसको मारा भाई उसका किल नहीं मिला भाई अरे हिल रहा है शायद। वो टॉपर किल. अरे हिम्मत भाई टॉपर किल। मैंने भी एक मारा था. यार किल नहीं मिला। Thank you. तो रश को चलते हैं क्या किधर को? भाई तू कैसा करता थोड़ा है सा भाई? मेरे kill को भी- नहीं जम रहा है। अरे यहाँ इधर यहाँ पे आने का भाई बैरियर है रे. एक ट्रिक है यहाँ पे आने का, और नॉक बंदे को मारो सिर्फ। स्कोप अगर रह गया Watch अपने। out! कहाँ पे बंदे? मार्क करो। अच्छा अच्छा। लैग हुआ, बहुत खतरनाक लैग. शाबाश शाबाश शाबाश. भाई देखो सिर्फ। टॉपर किल गया. भाई आ गया तेरा भाई आ गया। अरे एक किल मिल गया। Help! अरे आ रही फायरिंग, फायरिंग आ रही। अरे अरे भाई कहाँ भाग गए? आओ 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 यहाँ पे, कहाँ भाग गया? हीलिंग ही नहीं है। अरे गिर गया। अरे गया गिर गया। गया गया Thank you. ऋषि भाई गया। अबे हट बे।
अबे मैं अरे नाही आपण नाही या तुमची पण भारी आहे या तुम्ही अरे काय कुठे उतरवलंय अरे लूट हा प्रकारची जागाच नाही Marked a इकडे location. लूट आहे प्रकारची SLR वापरतोय. अरे कुठे उतरवलं मला मध्ये तिकडे उतरवलंय नॉक किल नहीं मिला. भाई कोणाची किती भाई kill बंदा आहे? आ रहा है तुम्हारे पास, बंदा आ रहा है, ठीक है. एक पण नाही डॅमेज. इधर है. अरे भाई मैं गिर गया. Help! अरे अरे भाई कोई है, रिवाइव दे दो भाई प्लीज बचा लो भाई. अंदर चल. अरे यार रुक. यहाँ पे आओ छुप के यहाँ अरे पे आओ. उठा नहीं. उठा. अरे भाई थैंक यू. अरे भाई, यार आप लोग कैसे बच जाते हो यार मेरी पेटी मार दी उस बंदे ने तो टॉपर के लिए यहाँ पे है क्या. रुको Thank you. भाई हील विल है थोड़ी अरे सी? यार ये तो बंदा है। हील लेना. बहुत अच्छा। कुछ है हीलिंग के लिए. अरे ले धन्यवाद भाई, ये भी ले. बहुत बढ़िया भाई थैंक यू. बंदे कोई आ रहा है क्या हमारी तरफ. हमारी मैं तरफ आ रहा रश हो हूँ. गया. मैं आ रहा हूँ बंदे लेके मैं आ रहा हूँ. शायद रश होगा हमारी तरफ. शायद नहीं होगा ही. शिप पर ही हो अभी तक शिप पर ही हो. हाँ भाई हाँ, देख, ये टॉपर किल ले. वो ट्रिक थी भाई. तुम नीचे गिर गए, तुम भागना नहीं चाहिए था हमें, वहां पर छुपने की भी जगह थी. भाई भाग नहीं रहा था. हाँ भाई मैं चल के आ रहा था. टॉपर किल कहाँ जा रहे हो. मेरा आदमी कितना जोश है. अरे नहीं यामो की क्या अरे अंदर आओ दो गोली लगी. अंदर आओ. मेरे को भी 2 लोग. आने दो उसको वो आएगा मारने के लिए. आना चाहिए. ए भुवड आया की बोल. हॅलो भुवड ऐक तरी. हाँ बोल. अरे मला ती अरे 4 नंबर वाला यार आटा मराठी आहे. Help! अरे यार मैं जल रहा हूँ बंदा है यार. ए हॅलो अरे भुवड मी काय बोलतो ऐकतोयस का. काय बोल. हा 4 नंबर वाला आटा मराठी आहे. Awesome. ए प्लेन वाला Awesome. त्यालाच मारलं. हा ऐक तरी मी काय बोललो ऐकलंस का. हाँ बोल. अरे 4 नंबर मराठी बोलतोय रे. मग बोलायला सांग. मग तो बोलते मला मराठी नाही येत. अरे मला वाटतं हे दोघं चुत्यात काढतात आपल्याला. हे दोघं पण मराठी आहेत मला वाटतंय. ते दोघं समज ना. इट्स पेन भाई माइक को ऑफ हो गया यार. बोलते नव्हतो का. हेलो इट्स पेन भाई. Help! हे पडली. हेलो आवाज आ रहा है भाई. फिनिश तरी Hello. कर आता. हाँ भैया. आवाज पता नहीं यार भाई क्यों अटक जाता है. तो एक किल मारने को मिला. अरे किधर उतरा किधर है. मैं तो हवाई की सैर कर रहा हूँ. अरे Watch out! अरे हमें भी लेकर चलो भाई ए, वहाँ. मैं तो अब भाई मैं तो देखो कैसे है वो. अरे यार हमें भी लेकर चलो. भाई मेरा तो लैग हो रहा है कि मेरा संभाल नहीं जा रहा. आप किधर हो जल्दी आ जाओ मेरे इधर. हम नीचे है भाई आपके. चले गए आप ऊपर से. ए भाई कौन मारता है. मी नाही. आजा जल्दी आ जाओ. इधर लँडिंग के. अरे माझी स्क्रीन तेरे अडकली. मस्त मस्त कहाँ पे हो भाई. हो कहाँ पे आप. तेरे मस्त आ गया भाई, आ गया. बदलू ने मेरे दिल का ले गए. मेरा दिल का ले गए चैन. तेरे
मस्त मस्त अरे आओ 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 हेलीकॉप्टर में हमें भी लो। एरो भाई वो नीचे ही नहीं आ इधर चल रहा। इधर। Marked a location. थोड़ा सा लाओ नीचे, थोड़ा सा। बढ़िया बढ़िया। आ गया आ गया। आ रहे आ रहे आ रहे आ रहे। भाई कितनी अरे टिकट है? अरे रुक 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 रुक। कितनी टिकट है भाई? हाँ 10,000 10,000 10,000 यूसी। पॉपुलैरिटी दे दूंगा भाई 10,000 की। चलो मेरे को दे दे। कहाँ उड़ पे? अभी उड़ क्यों नहीं रहा? मेरे को लग रहा है पेट्रोल खत्म हो गया। नहीं पेट्रोल तो पूरा है। अरे अरे ये लैग हुआ मेरा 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 गेम ग्लिच हो गया। अब उड़ेगा क्योंकि ओपन एरिया। ठीक है चलो भाई। उड़ा भाई वो उड़ जहाज पे गया। चलो, जहाज पे चलो, वो जहाज पे चलो। अरे भाई जहाज पे चलने के लिए उसमें इतना पेट्रोल होना चाहिए। अरे भाई जहाज पे जाने के लिए सिर्फ मेरे को जज्बा भी लेने चाहिए, आ जाओ। पेट्रोल तो एक बहाना है भाई। हाँ भाई तुला ना भाई लेके जाओ क्या बोल भाई। आप तेरे को लेके ही जाऊंगा। कैसे कोई कुछ भी होने दे सिर्फ लैग नहीं होना चाहिए। अरे अरे कहाँ लेके जा क्रैश रहे हो? लैंडिंग हो रही है। ले रिकॉल दे आम्हाला आणि माराय चालू क्या? आहे. भाई यार तुम्ही एवढे लांब गेले आमच्यापेक्षा. भाई कैसा है सवारी कैसी लग रही है? हाँ मजा आ रहा है भाई, गाड़ी मेरा सपना पूरा हो गया ये मैं भाई। आसमानियों की ऊंचाई में हवाई जहाज में बैठ जहाज के पे जा. जा रहे हो? अरे नाही जाऊ शकत. भाई चलो नहीं नीचे बरं चलो, है नहीं तो ड्रॉप लूट लेते। भाई रुको बंदे रहेंगे. हाँ ऊपर ही चलो फिर, और ऊपर करो थोड़ा सा। भाई नहीं हो रहा है. इतना ही हो रहा है. अरे यार इतना ही हो रहा है. और अरे ऊपर ये कहूंगा ये तो हो रहा है. रुक जा, गाड़ी मत निकाल, टॉपर ये की तो गाड़ी मत निकाल। गलत सीन हो गया भाई। गाड़ी मेरे को जीप लगा नहीं जा चाहिए सकता रे। है. नहीं जा सकता है. मैं जा रहा हूँ, ठीक है नीचे। चलो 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 अब नीचे अब. अरे भाई कूद क्यों नहीं रहा बंदा? उड़ी उड़ी कूद मत किलो हो जाओगे. रुको भाई बंदा है क्या नीचे? रुको भाई मेरा थोड़ा सा लैग मार. चलो अब नीचे ले रहा हूँ. अब नीचे ले रहा हूँ भाई. भाई, थोड़ा सा कहाँ lag से? मारेगा. क्या आया? कहाँ से सीखा भाई एरोप्लेन उड़ाना? बहुत से उड़ाते हो भाई। ये तावड़े ने सिखाया अरे! मेरे को. तावड़े ने अरे ये देख कर। अरे अरे नॉक। बता. यहाँ पे आओ, यहाँ पे। हाँ तावड़े ने सिखाया मेरे को. अरे बंदे आ गए क्या? अंडी पंडित अंडी अरे बंदे आ गए क्या? अंडी पंडित अंडी तो ड्रॉप लुटल. Thank you. ए भाई तो ड्रॉप माझा तो ये 4 नंबर 4 नंबर हाँ भाई वो भाई, ड्रॉप मेरा. हाँ वो भाई drop मेरा संडी है. संडी मत लूटो भाई ड्रॉप। संडी क्या संडी? अरे ये बंदा अबे यार Watch गाड़ी के out. मागे। भाई गिली ले लो गिली ले लो. ओके, भाई चलो ओके। भगते भाई आ जाओ. यूसी की प्लेन एक knock. टिकट. अरे भाई उस प्लेन में यही नहीं ना, प्लेन टिकट पेट्रोल ही नहीं ना उसमें। थोड़ा सा है. चलो चलता है. रुको पेट्रोल ढूंढेंगे. आजा. वही तो। ये तो बंदा है। Watch out. हाँ तो अरे! भैया बसला बोंड्यावर. ये जो बंदा ओके ओके मार्क करो भाई, मार्क करो। मार्क मैं क्या? उसको ऊपर से मार ही दो मारा उसको, मार ही दो उसको। क्या मार्क करना? हम तो हीलिंग ढूंढते पहले। हम तो M4 ढूंढते हैं. एक रोजा भेटली यार मला. मी बघितलंच नाही. ए पार ते ठेव ना भाई. आजा इट्स मिल गया पेट्रोल. पेट्रोल मिल गया? रुको चला मार रुको। दे यार बोल. भाई ये रुको थोड़ा लूटते हैं. हीलिंग, हाँ हीलिंग भी लेने दो भाई मुझे। ए भाई मला किल. अरे मला जरा फिनिश करा दिला असा डॅमेज Awesome. आला असता माझा. Awesome. चलो भाई चलो चलो पेट्रोल मिल गया मेरे को. एकच बंदा नाही मारले, दोन मारलेत मी। दुसरा कुठं आहे? दुसरा गेला असेल बघ वाटी. Awesome. भेटला भेटला चल भेटला। Awesome. भाई दो कुठे बंदे भेटले? तो मारे तिकडे थे भाई। पडला. क्या ही Watch दो out. बंदे हो। हाँ 2 मारे। वो भी है- गलती से. है कुछ पेटी में उसके? गलती से क्या?
रखा कुछ मेरे चलो लिए भाई, पेटी? चलो चलो प्लेन के इधर चलो। चलो भाई चलो प्लेन के इधर। हाँ आ रहे आ रहे आ 10,000 रहे। थोड़ा तेरे सा लूट। 10,000 तेरे 10,000 का प्लेन। चलो भाई हमारे प्लेन की तरफ काय ही आहे चल रहे। पेटी मध्ये? M4 आहे का? कुछ नहीं भाई। M4 माझ्या असती तर घेतली असती रे मी. तू कोणती अच्छे वापरतोय मग? अच्छी है भाई हमारी तबीयत। हा UMP आणि स्कार. 3 नंबर आप कहाँ पे हो? मेरे आगे सामने थे अब। यहाँ पे घर में लूट रहा हूँ भाई, कुछ मिल जाए थोड़ा सा पीने वीने के लिए। ये मुझे चकना दारू तो ये मुझे दारू बीरू चाहिए क्या? थोड़ी सी चाहिए थी। मेरे पास भी दारू, मेरे पास एक ही है दारू। आ जाओ भाई आ जाओ, पेट्रोल भर रहा हूँ। आ रहे। 3 नंबर येणं घालतो. भाई आवाज भी रिकॉर्ड नहीं हो रहा? आवाज पूरा रिकॉर्ड हो रहा है। बोल लो का आवाज आवाज तो रिकॉर्ड हो रहा है। गालियां मत दो सिर्फ, ठीक है ना? अरे भाई वो डिलीट कर दो। भाई वो डिलीट कर दो। नहीं भाई, कुछ भी तो नहीं गलत बोला ना तुमने। डिलीट क्या करना? नहीं, अरे थोड़ी सी गाली बीली दे दी रहेगी। नहीं दी नहीं भाई। नहीं दी ना? नहीं आजा नहीं। जल्दी आजा। मराठी में दी होगी तो पता नहीं, वो तो हमें नहीं समझती। लेकिन हिंदी में तो नहीं दी मराठी में अब नहीं दी तक। गाली। हिंदी फिर में तो तो मेरे को लग रहा है दी मैंने शायद से दी। नहीं दी फिर तो। 4 नहीं लोग दी मार ना। रहे. बॉट है तेरे पे। वही तो बॉट क्यों मारेंगे? अबे हट। हम तो प्रो मारते हैं। अरे मेरा स्क्रीन अटक गया। अरे मुझे स्क्रीन अटक ली। अरे हट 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 बे हट हट। ऋषि भाई ध्यान से अरे चलना मेरी ना। स्क्रीन अटक। मैं क्या बोल रहा हूँ, रिकॉइल नहीं होगा, ठीक है ना? रिकॉइल नहीं होगा, नहीं तो हमारी मस्ती हम पे ही भारी पड़ेगी। हाँ रिकॉल तो अभी नहीं होगा. ये हो सकता। 41 सेकंड है और मैं आसमानों को ऊंचाई हुए। क्या ही मजा चल भाई, आजा. क्या ही मजा आ रही, पूरी ठंडी हवा लग रही है, ठंडी ठंडी हवा। हा क्या ही मजा आ रहा है। और ये मैं आसमान की ऊंचाई में करा ही करा. चल दिल आजा. गार्डन गार्डन हो गया। बहुत मजा आ रहा है भाई। जॉर्जिया पुल है क्या तो उस जॉर्जिया पुल. कालीन, ठंडी मत। क्या उस कालीन में अरे ए इसमें भाई फिरने में अरे मजा है। ड्राइविंग अरे शाबाश. ये देखो यहाँ पे देखो। अरे नहीं अरे नहीं अरे गिरा दिया, खत्म। अरे पेटी। Your teammates can still recall you. और मैं अरे आसमान हो गई तेरी पेटी. तुम्हारी भी पेटी। ये रिकॉल है। अरे पढ़ लो। अरे जस्ट कुछ भी बोलो भाई, मजा आया। मजा आया। हाँ मजा भाई, तो आया ना। बंदे थो- की तेरे पर. थोड़ी सी ठंडी हवा खाई भाई। 0 डैमेज। मजा है। मजा आया कि नहीं? थोड़ी सी ठंडी हवा खाई भाई। हाँ मजा तो आया, लेकिन आम्ही बघतो. Awesome. बंदे किधर है एंटर इन किधर. द प्लेन। बेकार आहे, M4 असून बोलतोय M4 मी घेतली असती का? Awesome. अरे Thanks. भेटली रे, तुम्ही उडवत होता तेव्हा. हे त्या ब्लू याच्यात त्या पाण्याच्या सिटी मध्ये बंद आहेत हा. जरा जाशील तर सांभाळून जा. अरे साल्यांना बघितलं नाही, नजर लग गई हमारे प्लेन पे. हेलो भाई. हेलो, आवाज आ रहा है? हेलो भाई, नजर लग गई हमारे प्लेन हाँ पे. भाई नजर। काला जादू. ये एक नंबर नहीं किया रहेगा कुछ तो. चलो भाई, अब अरे मैंने क्या किया. तुम पर है भाई चिकन डिनर का पूरा जिम्मा, ठीक है? ये बोला ना भाई, आसमान के ऊंचाई में, तभी हमारे अरे को गिरने को स्टार्ट हुई. तुम्हारे लिए भाई मेरे पास एक है, महाराष्ट्र के कूपन जमा किए मैंने, सिर्फ तुम्हारे लिए जमा किए, ठीक है? क्या? हाँ भाई मेरे को भी पता है. हाँ दे क्या रहे हो, करते हो उससे? आपको देने के लिए जमा किए भाई। क्या करते हैं क्या उससे? वो गिफ्ट करना पड़ता है दोस्तों को। आया? मेरे को आया नहीं क्या? पता. मेरे पास बंदा आला. बंदा नहीं भाई, कूपन आया क्या वो? गावानं रसला. काय करता यार? ये कैसे कर रहे हो? हे टॉपर किल, यू आर अमेजिंग. नहीं, वो गिफ्ट किया ना तो वहाँ पे लिखा हुआ आता है ऐसे, यू आर अमेजिंग ऐसे करके।
एजेंट वो कैसे गिफ्ट किया भाई? क्या ही देख रहा है एजेंट वो स्कोप लगा क्या सही। मारेगा तो एक भी नहीं, ये तीनों को तीनों बॉट ही मारे। मुझे तो पूरा भरोसा है। अरे अरे मारो मारो गाड़ी ये को, गाड़ी आली, ये गाड़ी आली। खत्म कर दो गाड़ी को। अरे फायर तरी दे, फायर तरी दे। अरे हाँ ती भाई गाडी आहे तुमच्याकडे. फायर तो दे बराबर भाई। अब ती नया अरे कव्हर मध्ये तरी जावा. अरे ती नया गाडी उडवल तुम्हाला दोघांना. नया गेम फिर जल्दी चालू होगा। भाई फिर से हम दोनों उस पे बैठेंगे। ठीक है इस बार कालीन भी लेंगे भाई साथ में ठीक है। हाँ भाई गिरेंगे सीधा, और इन इन दोनों के साथ में ले जाएंगे। इनके पास हाँ। कालीन रहेगा। फिर कैसे मरेंगे तो दोनों एक साथ मरेंगे, चारों एक साथ। ठीक है भाई। ऊपर है ना, ऊपर जहाज पे चलेंगे, उस जहाज पे ऊपर जाके टॉप से ठोकेंगे सबको ठीक है। हाँ भाई। वो ट्रिक कैसी लगी हो? यूट्यूब से सीखी थी भाई वो हमने। ए तो बा समोर, ए समोर बा गाडी गेली. सिडन सिडन 240 ला 240 साइडला 240 काहीतरी होतं. हा या साइडला जरा पार्टी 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 सुजल नाही पार्थ पार्टी वड. अरे दावाना रसला बा टॉप 20 मध्ये आलो. आरामात आरामात. ते काय आरामात, जा ना लवकर खेळ ना बघा, दुसरा गेम पण खेळायचा रे. अरे इथंच 9:15 वाजले. अरे तुझा रिंकू सिंग खेळतोय. ए रिंकू सिंग थाला, तुझ्या थालाची मॅच आहे. खेळून देत. काय फॅन असून काय फायदा नाही, मॅच नाही बघा. हट हर आणि बोलतो स्वतःला थाला फॅन आहे मी. वरती स्कॉरबोर्ड लागलाय रे माझ्या फोनच्या. किती स्कोर झाले बोल. ते आता बघत नाही मी, स्कोप वरती आहे. थांब जरा, समोर बंदे आहे. एक फायर फायर दे. एक बापाचा असेल तर फायर Watch देशील, out. बंदे बोलवशील. चल थांब कुठे आहे? बंदे बोलवस पर्यंत फायर देशील. चल एवढा एक बापाचा असेल तर. अरे दोन गोल्या, Watch out. दोन नाही लय गोल्या लागतात. मग नॉक कसा नाही झाला. हा इथं बंदा आहे. आहे की नाही? अरे गोल्या नाही जाणं तो पाण्यात माझ्याकडे. असल. अरे तो पाण्यात असल. कोण? ध्यान से मारो भाई बंदों को, एक भी बचना नहीं है। तो बघ Marked a अरे location. अनेबल टू. आरामात आरामात. नारुतो ओपी, नारुतो दिसत ओपीला नाही मला. मारायचं. काय तो एक बापाचा सुद्धा नारुतोला मार. नहीं बारिश ने कौन शाबाश. नहीं बारिश इतनी डेट है। इंसान. Awesome. अभी तक हे प्रो मारा. कुठे मारतोय पाण्यात, कशाला गोली घालवतोय? एक ते एमो नाहीत ना तुझ्याकडे? 34 उरले आहेत. मग कशाला एमो घालवतोय? हा हा. मारो भाई मारो, शेवटचा क्या गेम ही- आहे तुझा? क्या ही मार रहे भाई। अरे हॅलो Marked a भुवन, location. शेवटचा गेम आहे. नहीं भाई खाना खा लिया हमने। Marked a location. इसको गिरी, इसको कहा से तो गिरी. अरे बचाओ उसको। बचाओ बचाओ. स्क्वाड है भाई, वहाँ पे स्क्वाड है पेड़ के पास पूरा। एजेंट भाई तुम क्या देखो। बचा, ये क्या तो बचा, Awesome. ये क्या ही बचा. लो भाई ये क्या ही बचा, ये 4 हाँ नंबर. भाई बहुत ही बचाओ तो।
अरे भाई उसने तो मेड किट लगा ली, हेल्थ ऐसी फुल कर रखी है कि बस कुछ हुआ ही नहीं हमें। और पड़ी। उसको मारने ही दूंगा, उसको मारने ही दूंगा, बीच बीच में करूंगा मैं तो। सब लोग मरेंगे। ये ऑफलाइन चला गया। ए भुवर जाना बरसला। भुवर माझ्या रेझर लाईट मार रे. बंदा है भाई, यहाँ पे बंदा है। ये ऑफलाइन चला गया। 4 नंबर, एक नंबर के बाद जो बंदा है बॉट है, मार दे उसको। रस रसलेली तुझी जवानी, दूर नको जाऊ, वेळ नको लावू, दूर नको जाऊ, वेळ नको लावू, जवळ ये ना गडे, जवळ ये ना गडे, जवळ ये ना गडे, मला एक चुम्मा दे ना गडे. क्या ही किसी ने गाते तो हो ये भाई, मारा. बहुत सही गाते हो। सिर्फ थोड़ा सा हिंदी में गाया करो, हमें भी समझ में आए। क्या ही गाते हो। अरे भाई वो गाना हिंदी में कैसा आएगा मेरे को बता. हम्म? पास आओ नंगा पुंगा, एक मेरे को पप्पी दो नंगा पुंगा. ऐसा गाना है? भाई रुको भाई 2 मिनट रुको भाई, कुछ सुनाई नहीं दे रहा. हाँ ओके, बोलो ओके। भाई, अब बोलो. क्या अब ऐसा बोलो, गाना है क्या बोले? करके? ऐसा गाना है? हाँ, नागड़े मतलब नंगा हाँ। मराठी में. नागड़े मतलब नंगा, इसको हिंदी. अरे भाई, नारू तो अरे ओपी ने मार अरे दिया. भाई, इसको भी पेल दिया. 4 बंदे भाई, 4 बंदे वहाँ पे। ध्यान से, ठीक है? एक को मार दो। 4 कर बंदे इसकी खोल कर मारे. हाँ, मार दो उसको, तो खत्म ही कर दो पूरा, कर दो खत्म उसको। अबे गोळी अरे! लागली ना, ते भिकाऱ्यात की काय अरे भिकाऱ्या असं? उसने ही खत्म कर दिया। क्या ही गेम प्ले था भाई। तो दोस्तों ये था हमारा गेम प्ले। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में। चलो टाटा बाय बाय।